कोई भी समस्या हो, उसको मंडी के भाव पता करते हैं, उसको वेदर फोरकास्ट पता करते हैं, तो सब कुछ एट अ क्लिक ऑफ अ बटन एट द डोर स्टेप ऑफ द कस्टमर। सो डिजिट्रैक का ओवरऑल कंसेप्ट। एंड सर डिजिट्रैक के ऑनलाइन ट्रैक्टर के साथ साथ आपने एक ये डिजिट्रैक एक्सपीरियंस सेंटर भी ओपन किया है, इसके बारे में सर थोड़ा बताइए। सी ऐसा है कि आज की डेट में सिनेरियो ये है कि आप कुछ भी, चाहे सब्जी, चाहे टीवी, चाहे मोबाइल फ़ोन, एनीथिंग यू कैन गेट एट अ क्लिक ऑफ अ बटन। सो हमने ये सोचा कि ट्रैक्टर क्यों एंड व्हाई नॉट बी द फर्स्ट वंस टू ट्राई दिस कंसेप्ट। तो ये वाला डिजिट्रैक वाला जो कंसेप्ट था, हमने करीबन 6-8 महीने पहले पंजाब में स्टार्ट किया और काफ़ी सक्सेसफुल बना। बट क्योंकि ट्रैक्टर एक ऐसी चीज़ है जो कि 6.5 लाख से 7 लाख 8 लाख रुपये की चीज़ है। तो कई लोग होते हैं, कुछ फार्मर ऐसे होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा प्रोग्रेसिव होते हैं एंड ऑन सोशल मीडिया प्रोडक्ट को देख के खरीदते हैं। बट काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जिनको एक बार प्रोडक्ट का टच एंड फील करना ज़रूरी है। तो डिजिट्रैक एक्सपीरियंस सेंटर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे जो फार्मर है वो कुछ भी उसकी क्वेरी है वो आके उस क्वेरी को क्लैरिफाई कर सकता है, ट्रैक्टर को टच एंड फील कर सकता है। अगर उसकी डेमो की रिक्वायरमेंट है तो वो डेमो की रिक्वायरमेंट को भी जो है हमको दे सकता है। दिस इज़ अ कंपनी रन सेंटर एंड द कंपनी पीपल विल बी ऑपरेटिंग। सर मैंने सुना है कि जो आपका यहाँ पे एक फॉर्म भी होते हैं जहाँ पे आप डेमो भी देते हैं। हाँ, ऐसा है कि ट्रैक्टर एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे सिर्फ बात करने से बात नहीं बनेगी। सो इट इज़ अ प्रोडक्ट जहाँ पे प्रोडक्टिविटी और आउटपुट बहुत मैटर करता है किसान को। सो हमने राधा तक किसी और के खेत में जाएँ, जब फसल लगी हुई है उस टाइम पे खेत ढूंढें, तो हमने ये वाला एक नॉवल कंसेप्ट निकाला है कि हर समय 365 डेज ईयर जो है एक डेमो फार्म अवेलेबल होगा कि किसी भी समय, किसी भी टाइम, किसी भी किसान को अगर ट्रैक्टर का डेमो लेना है किसी भी इम्प्लीमेंट के साथ, तो विद इन द नेक्स्ट 30 मिनट्स टू 1 आवर हम उसको वो डेमो प्रोवाइड करा सकें डिजिट्रैक एक्सपीरियंस सेंटर के बिल्कुल साथ में। तो सर इससे जो हमारे किसान भाई हैं उनको क्या फ़ायदा होने वाला है डिजिट्रैक एक्सपीरियंस सेंटर से? इसका जो प्राइमरी फ़ायदा है कि जो भी बीच का जो आई विल नॉट कॉल इट मिडलमैन काइंड ऑफ अ थिंग, बट जो बीच का जो सिस्टम है वो सब खत्म हो जाएगा एंड जो किसान है ही डायरेक्टली डील्स विद द कंपनी। इट्स डायरेक्ट फ्रॉम द कंसेप्ट इज बेसिकली डायरेक्ट फ्रॉम कंपनी। सो अगर किसान जब ट्रैक्टर बुक कराता है तो ट्रैक्टर बनता कंपनी में तब है जब उनकी बुकिंग हो जाती है, उनकी पेमेंट हो जाती है। डिजिट्रैक एक्सपीरियंस सेंटर सारी सर्विसेज को ये इंश्योर करेगा कि कस्टमर के डोर स्टेप के ऊपर विद इन द प्री डिफाइंड टाइम फ्रेम अच्छे से एंड टू द डिलाइट, आई विल नॉट से सेटिस्फैक्शन, टू द डिलाइट ऑफ द कस्टमर प्रोवाइड करा सकते। तो सर वो क्या टाइम फ्रेम बता सकते हैं आप कि कितने टाइम में पेमेंट करने के बाद कितने टाइम में कस्टमर को उसका ट्रैक्टर मिल जाएगा? सी हमने टाइम फ्रेम ये रखा है कि बिकॉज इट इज़ मेड टू ऑर्डर, Yes, द sir. ट्रैक्टर्स आर मेड टू ऑर्डर और हम साल में 1 लाख ट्रैक्टर बेचते हैं Yes, sir. दूसरे ब्रांड्स के। सो द मिनिमम टाइम दैट वी गिव फार्मर इज दैट वील बी एबल टू प्रोवाइड अ फैक्ट्री फ्रेश ट्रैक्टर 10 से 15 दिन के बीच में उनके डोर स्टेप के ऊपर। अगर किसान ट्रैक्टर डिजिट्रैक एक्सपीरियंस सेंटर से लेना चाहे तो यहाँ से भी डिलीवरी ले सकता है। बट अदरवाइज हमारा जो कंसेप्ट है वो ये है कि जब वो ऑर्डर करेगा और उनका ट्रैक्टर बन जाएगा तो वो डायरेक्टली कस्टमर के डोर स्टेप पे कंपनी के लोग आके डिलीवर करेंगे। तो सर आप थोड़ा सा डिजिट्रैक की जर्नी के बारे में थोड़ा ब्रीफ करेंगे कि आपकी कैसी जर्नी रही आपसे पंजाब से लेके यहाँ तक के लिए? जर्नी बहुत फैंटास्टिक थी और रादर देन आप मेरे से पूछो जिन किसानों ने या जिन प्रोग्रेसिव फार्मर्स ने डिजिट्रैक को एक्सपीरियंस किया है पिछले 1 साल के अंदर, वो बेहतर बता सकते हैं मेरे से ज़्यादा। मैं सिंपली ये कह सकता हूँ कि अगर सर्विस की रिक्वायरमेंट किसी किसान ने रात को 12 बजे भी दी है तो कंपनी की टीम ने रात को 12 बजे उनके घर पे सर्विस की। कि हमारा कोई भी ऐसी कंपनी, कोई भी ऐसा कंसेप्ट नहीं होगा जहाँ पे कंपनी अपने ऊपर पेनल्टी लगाती है अगर वो एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम के अंदर सर्विस नहीं दे पाए। यहाँ पे हमारा कंसेप्ट है कि अगर
pay some amount to the farmer for the delay in the activity that we have to perform. एंड सर लास्ट चीज़ आप यहाँ किसानों के लिए कुछ कहना चाहेंगे डिजिट्रैक के बारे में कि उन्हें क्यों लेना चाहिए, मतलब क्या बेनिफिट्स हैं और मतलब कुछ किसानों के लिए? सी ऐसा है कि ना हमने कल एक डिजिट्रैक सेंटर खोला पंजाब में, वो पहला था जगराउं के अंदर, और 2 फरवरी को अम्बाला में खोला। किसानों को अपार्ट फ्रॉम अदर थिंग्स जो है ट्रैक्टर की प्राइस बहुत सही लग रही है। मेरे हिसाब से प्राइस एक सेकेंडरी इशू, प्राइस तो हमने बिल्कुल ट्रांसपेरेंट रखी है, एंड जो प्राइस है इट इंक्लूड्स एवरीथिंग, द फाइनेंसिंग पार्ट, द रजिस्ट्रेशन पार्ट, द इंश्योरेंस पार्ट, एवरीथिंग इट इंक्लूड्स। बट अपार्ट फ्रॉम दैट जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि ही विल गेट एवरीथिंग एट हिज डोर स्टेप। उनको और ये कंसेप्ट हमने डेवलप किया, मैंने और मेरे कोलीग हैं आलोक यादव, हम लोग ने वो कंसेप्ट को डिलीवर ऐसे किया, सोचा इसके बारे में ऐसा कि जब सारी चीज़ें घर पे अवेलेबल होगी एट द क्लिक ऑफ अ बटन, व्हाई नॉट ट्राई दिस विद द ट्रैक्टर्स। और पंजाब और हरियाणा एक ऐसी मार्केट है जहाँ पे जो किसान है वो बहुत ज़्यादा प्रोग्रेसिव है, तो वो ऐसे कंसेप्ट को अपनाएंगे। मतलब कि यू विल बी सरप्राइज्ड। येस्टरडे हमने एक ट्रैक्टर जगराउं में डिलीवर किया है। जो जिन्होंने ट्रैक्टर लिया है वो यूएस में न्यू जर्सी में रहते हैं, और उन्होंने सोशल मीडिया पे ट्रैक्टर को देखा, उसकी परफॉर्मेंस देखी, डिजिट्रैक के कंसेप्ट को देखा, और उन्होंने अपने ब्रदर इन लॉ को भेजा ट्रैक्टर लेने के लिए। और ब्रदर इन लॉ ने बड़ा ऑनेस्टली कहा कि मैं ट्रैक्टर्स के बारे में कुछ नहीं जानता हूँ, मैं तो एक बैंक मैनेजर हूँ, बट मेरे जो रिलेटिव हैं उन्होंने न्यू जर्सी में आपका ये डिजिट्रैक कंसेप्ट देखा, ट्रैक्टर के बारे में देखा, उसके सोशल मीडिया के ऊपर जो डेमोज हैं वो देखे और वो लिया। हमारा ये सोचना है कि जो फार्मर है उसका समय और उसका पैसा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो जो मेरी एक्सपेक्टेशन है, अगर मैंने गाड़ी ली है, आई वॉन्ट टॉप क्लास सर्विस एंड टॉप क्लास प्राइस। दैट सेम कंसेप्ट आई वॉन्ट टू गिव, और द कंपनी वॉन्ट्स टू गिव टू द इंडियन फार्मिंग। ये एक छोटा सा एक कंसेप्ट है जो हमने स्टार्ट किया है, देखते हैं ये आगे कैसे चलेगा। इन द लास्ट 6-7 मंथ्स इट्स बीन अ ग्रेट सक्सेस, और मुझे ऐसा लगता है कि हरियाणा के अंदर भी लोग उसको बहुत अच्छे से पसंद करेंगे जैसे जैसे इसका अवेयरनेस लेवल बढ़ेगा। इसे जरूर करेंगे। एंड सर थैंक यू अपना टाइम देने के लिए। थैंक यू। एंड आइए अब हम आपसे बताने जा रहे हैं हमारे एक्सपीरियंस सेंटर के ऑनर हैं जो इन्हें रन करने वाले हैं करनाल के मिस्टर रॉबिन एंड मिस्टर विजय। सर तो सर मैं आपसे जानना चाहूँगा